الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ناظرین کرام، جامعہ کے اس رمضان المبارک کے تعلق سے جو پروگرام نشر کیا جا رہا ہے اس کا آغاز آج ہم کرنے جا رہے ہیں. صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، یوں ہی زندگی تمام ہوتی ہے. ابھی تو ہم بقرعید سے فارغ ہوئے، اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ بھی چلا گیا اور اب رمضان آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے، اور آج رمضان آ چکا ہے. سب سے پہلے تو میں رمضان کی مبارکباد تمام ناظرین کو پیش کر رہا ہوں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکات سے نبی پاک علیہ السلام کی ساری امت کو مالا مال فرمائے. رمضان کے تعلق سے ہمیں جو ہدایت دی ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان اور قرآن ان دونوں کے درمیان بڑی دوستی ہے، بڑی مناسبت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اور تابعین تبع تابعین اکابرین امت سے یہ سلسلہ ہم پڑھتے سنتے آئے ہیں کہ رمضان المبارک میں قرآن کریم کی تلاوت ہمارے اکابرین کا طرح امتیاز رہا. میں نے قطب الاقطاب حضرت شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں رمضان گزارا. حضرت کی خانقاہ میں رمضان کی عجیب کیفیت ہوتی تھی. دار جدید کی پوری مسجد علماء اور مشائخین سے بھری رہتی تھی اور وہاں میرا طالب علمانہ دور تھا، میں نے وہاں بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جو ایک دن میں ایک قرآن کی تلاوت کرتے اور رات میں ایک قرآن کی تلاوت کرنے والے بھی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے. تو یہ ہے اصل میں ہمارے اکابرین کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھا ہے، پڑھایا ہے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر سنت پر عمل کرنے کو اپنے لیے باعث رشد و ہدایت سمجھا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان اکابرین ہی کے ذریعے امت کو وہ درس دیا کہ رمضان کو کیسا گزارا جاوے. جامعہ، آپ کو اس ٹی وی کے ذریعے رمضان کے دروس دے گا، اس میں سب سے پہلا سبق کہ رمضان المبارک کا اہم کام دن کو روزہ رکھنا اور رات کو تراویح پڑھنا اور دن کو قرآن کی تلاوت کرنا اور غریبوں، بیواؤں، مسکینوں، یتیموں کے ساتھ ہمدردی اور غمخواری کا معاملہ کرنا، یہ رمضان کے یومیہ اعمال ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کرتے ہوئے، ثواب کی نیت حاصل کرنے کے لیے، تو غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں. تو رمضان المبارک کا وہ مبارک مہینہ کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ اس مبارک مہینے کے اندر میں
हम किस तरीके से अपना दिन गुजारें। रमज़ान के महीने में रोज़ा सिर्फ भूखे रहने का नाम नहीं है, रमज़ान का महीना हमारे तमाम उज़्व का रोज़ा होना चाहिए, हमारी आँख का रोज़ा कि आँख से हम हराम चीज़ों को न देखें, कानों का रोज़ा कि हम कान के ज़रिए गलत बात न सुने, हमारे हाथ का रोज़ा कि हम इस हाथ के ज़रिए किसी पर ज़ुल्म ज़्यादती न करें, हमारे पैरों का रोज़ा ये कि हम गलत जगहों पर पैर को इस्तेमाल न करें। तो हमारा रोज़ा उसे कहते हैं कि जिसमें हमारा हर उज़्व रोज़ेदार हो। जब हमारा हर उज़्व रोज़ेदार होगा और एक महीना हम जब इस तरीके से गुजारेंगे तो रमज़ान हमारी तबीयत के अंदर में क़ुरान जो कह रहा है कि लअल्लकुम तत्तकून, कि तुम मुत्तकी बन जाओगे। और वाकया ये है, जब मेरा रोज़ा होगा आँख का तो मेरी आँख भी रोज़ेदार, मेरी ज़ुबान का रोज़ा, मैं ज़ुबान के ज़रिए गिबत नहीं करूँगा, मैं ज़ुबान के ज़रिए किसी पर तोहमत नहीं रखूँगा, मैं ज़ुबान के ज़रिए क़ुरान की तिलावत करूँगा। मन साम रमज़ान ईमान व एहतसाबन गफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही व मा तअख़्खर। इस हदीस को आप उलमाए किराम से उसका तर्जमा और उसका मतलब पूछ लीजिए तो आपको पता चलेगा कि हम रोज़ा किसे कहते हैं। रोज़ा कहते हैं कि जिसमें हमारे हर उज़्व का रोज़ा हो, कि हम हाथ के ज़रिए किसी पर ज़ुल्म नहीं करेंगे, हम ज़ुबान के ज़रिए किसी की गिबत नहीं करेंगे, हम आँख के ज़रिए बदनिगाही नहीं करेंगे, हम दिल किसी बुरी बात को नहीं सोचेंगे, तो ये हमारा रोज़ा कहलाएगा। और मेरे भाइयों, रमज़ान के इस मुबारक महीने में जो आमाल करने हैं उसमें सबसे पहला अमल ये है कि हमारी हर नमाज जमात के साथ तकबीर उला के साथ हों और हम उसमें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो आमाल मनकूल हैं उसका हम लिहाज रखें। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के रोज़ों में इफ्तारी करने का बड़ा सवाब बताया। एक तो है कि मैं इफ्तारी लेकर बैठ जाऊँ पूरा ढेर लेकर और मेरा पड़ोसी भूखा गुजरे, ये हम रोज़ेदार नहीं हैं। रोज़ेदार तो वह हैं कि जो अपने पड़ोस पड़ोस के लोगों का भी ख्याल रखें, गुरबा यतामा का भी ख्याल रखें। हमारी इफ्तारी के अंदर में भाई अगर दो तीन आदमी की इफ्तारी है तो दो चार आदमी का उसमें और इजाफा कर दो ताकि उसके रोज़े का भी इफ्तार हो और तुम्हें उसका सवाब भी मिले। तो लिहाजा रमज़ान के महीने में मैं अपनी माँ बहनों से भी कहूँगा कि वो अपना दिल बड़ा रखे, अपने यहाँ जो खाना बन रहा है उसमें पहले से एक नीयत ही कर लें कि इसमें कुछ ज़्यादा बना रही हूँ ताकि कोई अल्लाह का बंदा भूखा सवेरा आ जाए तो उसको भी मैं खिला दूँगी, तो इस पर भी अल्लाह के यहाँ उसको अज्र मिलेगा। हमारी माँ बहनों को ख़ास तौर से रमज़ान के महीने में ज़रूरत है कि वो अपने आप को मजालिस से बचाए। आम तौर पर माँ बहनें बैठ जाती है तो तेरी मेरी गिबत, तेरी मेरी चुगली, तेरी मेरी बातें करने में अपनी सारी नेकियों को बर्बाद कर देती है। तो मैं अपनी माँ बहनों से भी कहूँगा कि हज़रत शेखुल हदीस साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल क़ुरान में लिखा है, हमारे घर की मस्तूरात, हमारी बेटियाँ बहुओं, ये अपने घर के कामकाज के साथ रोज़ाना 10 पारे 15 पारे की तिलावत करती है। वो आप फ़ज़ाइल आमाल की तालीम में आप पढ़ सकेंगे। ये अकाबरीन वो थे कि जिनके घर का माहौल ये था कि आज वो किताबों में महफूज है। तो अगर घर में माँ और बेटी और बहू अगर दीनदार है तो समझो कि पूरा घर दीनदार है, और माँ और बेटी की दीनदारी असर औलाद तक भी पड़ता है। तो बहरहाल ये आज पहला दिन है, मैं कोई लंबी तकरीर तो नहीं करूँगा, सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि रमज़ान की बरकतों से हम मालामाल हों और दुआ का अहतमाम करें। हुजूर फरमाते हैं कि दुआ मुख्ल इबादा, कि दुआ ये इबादात का मग़ है, लिहाजा इफ्तार के वक्त की दुआएं अल्लाह ताला रद्द नहीं करते। आप अपने लिए भी दुआ करें, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सारी उम्मत के लिए दुआ करें और सारी इंसानियत की भलाई के लिए दुआ करें। रमज़ान की इस मुबारक महीने में हम अपने मदारिस को भी फरामोश न करें, मदारिस के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला
हिंदुस्तान भर में जितने मदारिस हैं छोटे बड़े, अल्लाह तमाम मदारिस को शरूर फितन से हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला इन मदारिस में पढ़ने पढ़ाने वालों को इखलास अता फरमाए और अल्लाह ताला इन मदारिस की ज़रूरतों को अपने ख़जाना गैब से पूरी फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला। अस्सलामु अलैकुम।